तो कैसे जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है 55,000 रुपीज़ का कंप्लीट पीसी बिल्ड है। साउंड भी है इसमें, मैंने क्या क्या भी कंपोनेंट्स यूज़ किए। इसमें हमने सबसे पहले यूज़ किया i5 1200F, ये आपका 12,700 का। देन रैम के लिए हमने यूज़ किया 8GB D30, ये 1650 ईच का। देन क्रूशियल P3 500GB हमने यूज़ किया, ये 2450 का। देन हमने एक MSI का H610MG वाईफाई, ये वाईफाई के साथ मदरबोर्ड है, ये आपका 8400 रुपीज़ का। देन हमने GPU यूज़ किया AMD RX 6600, ये 21,200 रुपीज़ का। देन पावर सप्लाई के लिए हमने यूज़ किया NZXT C550 80+ ब्रॉन्ज सेमी मॉड्यूलर, ये 3800 रुपीज़ का। देन हमने कैबिनेट में यूज़ किया Antex NX 292 वाइट, ये 3490 का। पूरा पीसी बिल्ड आपको 54,900 में ऑल इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस मिल जाएगा। ओके, तो अगर कोई कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो कंप्यूटर सॉल्यूशंस रांची को जरूर कॉन्टैक्ट कर सकते हो।